कैसे खड़ी है ये दीवार मुझे समझ नहीं आ रही, लेकिन इन्होंने तो अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़ी है। देखिए कितना बढ़िया काम हो रहा है। दिस इज मोदी के अच्छे दिन, इसको कहेंगे आप, मैं तो कहना उस ये है करप्ट दिन। और 2 स्पैन बीच में खा गए। और मटेरियल देखिए आप, काम देखिए, ये देख रहे हैं आप, प्लीज इसको जरा अच्छी तरह से दिखाएं जूम करके। देखिए क्या है ये राम भरोसे खड़ी है दीवार सर, और ज्यादा दिन चलने वाली नहीं है ये। और जिस साफ तौर पे कर रहा है कि ये पॉलिटिकल दबाव के कारण ऐसा काम हो रहा है, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस इसमें हो रही है हाई लेवल की। मैं चाहूँगा इसका पर्दाफाश। अगर हम झूठ बोल रहे हैं तो आप ये लाइव वीडियो देख लें, और मैं चाहूँगा कि ये आप मीडिया पर्सन हमारे जितने भी जो हैं इस चीज़ को हाईलाइट करें कि ऐसे पुल निर्माण होते हैं क्या, और इसको बेवजह डिले भी किया जा रहा है। मुझे नहीं पता किसके इशारे पर, और 2 स्पैन इसके कम है। ये बहुत बड़ी बात है, कम बात नहीं है। मुझे लगता है करोड़ों का घोटाला यहाँ पे सामने आएगा। बड़ा पत्थर डाल बंद करो, घटिया काम बंद करो, बंद करो, बंद करो, घटिया काम बंद करो, बंद करो, बंद करो, घटिया काम बंद करो, बंद करो, बंद करो, पुल का निर्माण जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, पुल का निर्माण जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो, पुल का निर्माण जल्दी करो, जल्दी करो, जल्दी करो। ये एनके गुप्ता, मैंने बोर्ड पढ़ा था उधर लालचक में। एनके गुप्ता इंटरप्राइजेज है जो इस पुल का निर्माण कर रहे हैं, लेकिन बड़ी सोची समझी एक साजिश। जिस तरह से आप बता रहे हैं कि घटिया निर्माण सामग्री का यहाँ उपयोग हो रहा है, तो क्या कोई प्रशासनिक अधिकारी जो डिपार्टमेंट का अधिकारी वो यहाँ नहीं आता? यहाँ कोई नहीं आता। मैंने रोज के 2-3 चक्कर लगते हैं इधर के। मैं जब भी आता हूँ, एक ठेकेदार होता है, ठेकेदार मेट बोल लो उसको, ठेकेदार नहीं है वो होता है, वो अपने आराम से काम करवाता है और किसी की कोई सुनवाई नहीं होती है। दूसरा नंबर मैंने ये बोला कि ये जो पुल का निर्माण है सोची समझी साजिश के तहत ढीला किया जा रहा है, क्योंकि इस पुल को बनने से कुछ व्यापारियों को परेशानी होगी जिनका कुछ काम बंद हो जाएगा। इसलिए किसी के कहने पर हाई लेवल की पहुंच रखने वाले लोगों के थ्रू इसको स्लो किया जा रहा है, और हम चाहते हैं जल्दी से जल्दी इसका निर्माण कार्य इस बरसात से पहले होना चाहिए। मैं एक समाज सेवक की भूमिका निभाता हूँ, और जहाँ कहीं भी कोई परेशानी होती है वहीं पे जाता हूँ और लोगों को जागृत करते हैं। और मैंने देखा है कि जब से इस पुल का निर्माण शुरू हुआ है, एक तो बहुत ही स्लो काम कर रहे हैं। इन्होंने बोला था कि बरसात से पहले हम इसको कंप्लीट करेंगे। एक बरसात निकल गई है, लेकिन जिस तरीके से इनका काम चल रहा है दूसरी बरसात भी निकल जाएगी। और जो सीमेंट जहाँ लगा रहे हैं, घटिया मटेरियल जहाँ पर लगा रहे हैं, उसके बाद ये प्लास्टर कर देते हैं ऊपर के दिखाई ना दे। इतना बड़ा पत्थर डाला है इसमें, अगर इसकी खुदाई की जाए तो सब स्पष्ट हो जाएगा कि ये क्या काम कर रहे हैं। इसमें बिल्कुल इन्फीरियर मटेरियल लगाया जा रहा है, और ठेकेदार अपनी मनमानी कर रहा है। लोगों को निकलने के लिए रास्ता नहीं है। लोगों इतने खड्डे पड़े हैं, कार तो निकलना बहुत मुश्किल हो जाती है, लेकिन स्कूटर मोटरसाइकिल भी धक्के खाते हैं। इन्होंने हमें रोड प्रोवाइड किया है कि थोड़ा बहुत रोड जेसीबी के साथ प्लेन करके दे दें, और ना ही कोई हमारे साथ कोई ये कंप्रोमाइज़ करते हैं। लेकिन ऐसे काम कर रहे हैं जैसे कोई 5 ईयर प्लान हो के आराम से बनेगा, कोई बात नहीं। हीरानगर और बॉर्डर एक सेंटर प्लेस है। जब भी जहाँ पर गोलीबारी होती है तो लोग, कोई हमारा फौजी आर्मी का एम्प्लॉई होगा या कोई गांव का रहने वाला होगा, उनके गोली लग जाए तो हीरानगर पहुंचने में 3 घंटे लग जाते हैं, क्योंकि रोड की कनेक्टिविटी नहीं है। हम चाहते हैं कि इस पुल का निर्माण जल्दी से जल्दी हो, और इसके साथ साथ जो जंगी चक टू हीरानगर रोड है जहाँ खड्डे पड़े हैं, वो रोड भी जल्दी से जल्दी बने, ताकि हमारे लोगों को पूरी सुविधा मिल सके। जय हिंद।